तो शुरुआत करें हम। वी आर ऑन। 2 मिनिट पछी आवी लेक्चर स्टार्ट થવાના। હા, એ કમ્પ્લેન મે રેઝ કરેલું કે મારામાં ભી એવું થાય છે। આ પાર્ટ 2 અકાઉન્ટ્સ ચેપ્ટર નંબર 1 ટ્રાન્ઝેક્શન્સ ફોર શેર કેપિટલ યે હમ સીખને વાલે હે। ઓકે, પાર્ટ 2 કા એક ચેપ્ટર હમને આગે કમ્પ્લીટ કિયા હે। કોન સા વાલા કમ્પ્લીટ કિયા થા યાદ હે સબકો? પાર્ટ 2 કા એક ચેપ્ટર હમને કમ્પ્લીટ કિયા હે। કોન સા ચેપ્ટર કમ્પ્લીટ કિયા થા? રીમેમ્બર્ડ ઓર નોટ, વિચ ચેપ્ટર યુ હેવ કમ્પ્લીટેડ? फाइनेंशियल स्टेटमेंट। और उसमें किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है, राइट? नहीं है ना कोई प्रॉब्लम उसमें? ये भूल चुके हैं? कंपनी फाइनल अकाउंट अपन ने फिनिश किया था। अब आज हम शुरू कर रहे हैं कंपनी के अंदर लायबिलिटी साइड पे जो फर्स्ट आइटम होती है, दैट इज शेयर होल्डर्स फंड। हाँ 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 बेटा, हाँ करीसू करीसू, स्क्रीन शेयर करीसू, डोंट वरी डोंट वरी। ओके, सो लेट्स गो विद द चैप्टर नंबर 1 शेयर कैपिटल ट्रांजेक्शन जो है उसके बेस पे जो चैप्टर है हम आज देखने वाले हैं। It is first session and hence that will be introduction session today only. So accounting for share capital. इस chapter में हम क्या क्या सीखने वाले हैं? Introduction portion होगा, types of companies, 11th standard OCM में हमने सीखा था, further we'll see here. Share क्या है और share capital क्या है उसका हम देखेंगे, meaning, nature और shares के types, actually ये भी 11th standard OCM में हमने सीखा होगा। स्टेप्स फॉर इश्यू ऑफ इक्विटी शेयर्स, इक्विटी शेयर इश्यू करने के स्टेप्स कौन से हैं, अंडर और ओवर सब्सक्रिप्शन क्या है, आईपीओ एफपीओ क्या होता है, दैट विल स्टडी। सो दीज आर द जनरल मैटर्स व्हाट विल स्टडी हियर इन दिस चैप्टर। कुछ चीजें जो एसपी के मेरे बच्चे हैं उन्होंने एसपी में सीखा होगा, दैट थियरी ऑल्सो विल वर्क आउट हियर। इंट्रोडक्शन, लेट्स गो विद अ लिटिल क्विक व्यू विद दैट। Company form come into existence after industrial revolution due to limitations of proprietorship, partnership firm carrying out business on large scale। company जो form है वो क्यों existed हुई सबको मालूम होगा। sole proprietorship में working और capital का limitation रहता था, partnership firm में भी वही problem थी, large scale पे ये लोग business नहीं कर पाते थे, and hence company form of business organization has come into existence। in modern age capital is required for business। capital की हर जगह जरूरत पड़ती है business में, मालूम है ना सबको। business start करने के लिए asset खरीदना है, documents बनवाने हैं, issue करना है, advertise करना है, that all the things, production के लिए machineries चाहिए, इन सारी जगह पे हमें capital की जरूरत पड़ती है। so the company collects its own capital from the several। company के अंदर कोई एक person का investment नहीं होता, it collects own capital from several person। जैसे joint stock companies and association of person and objective of carrying out some business for profit। joint stock company persons का association है, मतलब group of persons मिलके काम करते हैं, यहाँ पे इनका purpose होता है profit का। company has a separate legal existence that is important characteristics of company, having perpetual existence, that having separate existence from its members। what it means के 2-4-10 नए member आए पुराने गए, उससे company के existence में कोई फर्क नहीं पड़ता है। और ये इसका legal existence है, इसलिए incorporation, management और binding up भी companies act के जो provision है उसके हिसाब से ही होते हैं। it's incorporation that is setting up of company, managing the company and binding up that is liquidation, that all the things of company done as per its legal provision। In India first time separate act for company was made in 1956 और उसको revise किया गया। अभी फिलहाल कौन सा companies act है हमें मालूम होना चाहिए, which companies act right now enacted in our country, it is 2013 after various amendments। In this chapter deals how company raises the capital। इस chapter में हम सीखने वाले हैं कि company capital कैसे raise करती है। डिस्कस सेवरल पॉइंट्स इन दिस रेफरेंस, उसके रिलेटेड कुछ पॉइंट्स देखेंगे। उसकी अकाउंटिंग इफेक्ट, जब कैपिटल रेस किया जाता है तो अकाउंटिंग इफेक्ट बुक्स में किस तरह से आएगी एज पर 2013, दैट विल स्टडी।
Now about types of companies. थोड़ा theoretical basic clear होना चाहिए हमारा, तो वो देख ले भाई. Types of company. Establishment point of view, majority of companies are classified into two types. That statutory companies, which are also called corporation, and second is registered company. Now in case of statutory company, the company which are directly registered as per state assembly or parliament. That is, they are responsible directly to assembly or parliament. अगर central level की है तो लोकसभा राज्यसभा में जो उसके bill pass होते हैं और वो company registered हुई है उसको special act pass किया जाता है और company को registered करवाया जाता है. वो उसका एक specific act होगा, उसके हिसाब से ही वो company work करेगी. Either that will be on state level or that will be on central level. That companies are called statutory company. Broadly, they are known as corporation. Book mein dekhen, these companies or corporations are created by special act. Dekho, uska special act hota hai. Wo act state level ka bhi ho sakta hai aur central level ka bhi ho sakta hai. Okay, for example, LIC, Life Insurance Corporation, the New Assurance Company Limited, Gujarat State Finance Corporation, जिसको हम GSFC भी बोलते हैं, Gujarat State Civil Supplies Corporation, MGVCL, सुना हुआ है ना ये नाम? ये सब जो है, ये क्या है? Corporation word जिसमें use होता है, they are statutory company. Now about registered company. Registered company means companies which are registered as per Companies Act. Companies which are registered. Formed as per Companies Act, that companies are called registered company. The companies which are registered and formed under the Companies Act are called registered company. Most of these companies are formed under this type. ज़्यादातर companies जो होती हैं, वो इस प्रकार की होती हैं. As per Indian Companies Act, there are two main types of companies: private company and public company. भाई पहले देख लें private company क्या है. प्राइवेट कंपनी के अंदर कुछ रिस्ट्रिक्शंस होते हैं. ये चार रिस्ट्रिक्शन याद रखने, ये चार रिस्ट्रिक्शन जब फॉलो हो तो प्राइवेट कंपनी, और अगर ये फॉलो ना हो तो वो कंपनी कौन सी होगी जो प्राइवेट नहीं है. वॉइस कट हो रहा है, चलो वॉइस चेंज कर देते हैं. अब आवाज बराबर है, देख लो जरा. माइक्रोफोन बदल दिया सर ने, नाउ इट्स फाइन ना. ओके, अलग अलग माइक्रोफोन के ऑप्शंस रखे हुए हैं सर ने. जो कंपनी प्राइवेट नहीं है वो कंपनी पब्लिक होती है. सो हियर आई नीड टू अंडरस्टैंड दैट विच कंपनी इज कॉल्ड प्राइवेट कंपनी. प्राइवेट कंपनी इज वन इन विच फ्रॉम इट्स आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन चार रिस्ट्रिक्शन है. It restricts the right of transfer its shares. इस कंपनी के शेयर के ट्रांसफर पे क्या होता है, उसके शेयर ट्रांसफर पे क्या होता है, रिस्ट्रिक्शन होता है. राइट. इसके कंपनी, इस कंपनी के, प्राइवेट कंपनी के शेयर फ्रीली आप ट्रांसफर नहीं कर सकते हो. सेकेंड, द मैक्सिमम नंबर ऑफ मेंबर्स इन दिस कंपनी इज रिस्ट्रिक्टेड अप टू. भाई ज्यादा से ज्यादा कितने मेंबर्स हो सकते हैं, कम से कम कितने होते हैं, मिनिमम कितने होते हैं टू. राइट, मिनिमम टू एंड मैक्सिमम इज 200. अगेन, इट प्रोहिबिट्स टू इनवाइट और पब्लिक टू सब्सक्राइब इट शेयर्स और सिक्योरिटीज. याद रखो, ये कंपनी पब्लिक को इनवाइट नहीं कर सकती है कि आओ हमारे शेयर खरीदो, आओ हमारे डिबेंचर खरीदो. इस तरह से ये कंपनी पब्लिक को इनवाइट कर सकती है या नहीं कर सकती है, दिस कंपनी कैन नॉट इनवाइट पब्लिक टू सब्सक्राइब इट शेयर्स और डिबेंचर्स. क्लियर. एंड लास्ट, मस्ट हैव एटलीस्ट टू मेंबर्स. ये सर ने पहले ही पूछ लिया, इसमें कम से कम कितने मेंबर्स होने चाहिए, दो. तो ये चार कंडीशन अगर फुलफिल होते हैं, इट रिस्ट्रिक्ट द ट्रांसफर ऑफ द शेयर. It restricts the transfer of the share, one number. Second, its maximum number of membership is 200. Second number. Third number, it cannot invite public to subscribe its shares or securities or debenture. And fourth number is, it have minimum how many members? It must have minimum how many members? Two. So this company will call private company, and at the end of the name of the company, the word private limited, PVT, LTD will be
incorporated. For example, Panchvela Cotton Private Limited, Apex Hydro Private Limited, Balaji Wafers Private Limited, etc. As per new companies act, one person can form a company. Navi company act je aayi che apni 2013 ma e pramane ek single person pan company form kari sake che under the necessary legal provision. Any one person can form OPC. OPC means one person company which has only one member. It is a company incorporated aur wo bhi company private company hi gini jayegi. अब बात करें पब्लिक कंपनी के लिए ज्यादा कुछ याद नहीं रखना. द कंपनी विच इज नॉट अ प्राइवेट कंपनी इज कॉल्ड अ कंपनी विच इज नॉट अ प्राइवेट कंपनी इज कॉल्ड पब्लिक कंपनी. क्लियर? कंपनी विच इज नॉट अ प्राइवेट कंपनी इज कॉल्ड पब्लिक कंपनी. सो पब्लिक कंपनी मिनिमम हाउ मेनी मेंबर्स शुड बी देयर. मिनिमम मेंबर्स इन पब्लिक कंपनी इज 7. मैक्सिमम कितने? मैक्सिमम नो लिमिट नो रिस्ट्रिक्शन. सो ना देवम भाई प्राइवेट में 200 छे तो पब्लिक में 100 कई थी हो डियर. प्राइवेट में 200 छे तो पब्लिक में तो इनाथी वधारे होवा जोइए ने. बराबर ने? तो मैक्सिमम नो लिमिट नो रिस्ट्रिक्शन 1000 2000 10000 लाख 1 लाख 1 करोड़ कितने भी मेंबर्स हो सकते हैं. On maximum number of members, the name of public company ends with what? LTD खाली लिखा रहता है limited. For example, Karnavati Textile Limited, Infosys Technology Limited. Clear? यहाँ तक कोई doubt किसी को नहीं होगा. ये तो 11th का अपना OCM चल रहा है. Now, based on liability of members or shareholders, the company is further mainly of three types. Liability of shareholder, company वापिस तीन प्रकार की हो सकती है. It may be limited by shares, it may be limited by guarantee, or it may have unlimited liability. हाँ, आई गयू छे, SPCC मा पन आई गयू छे. In these companies, liability of shareholder is limited up to the extent of the face value of shares held by them. आपने जितने के शेयर खरीदे ना उतनी की लायबिलिटी आपकी होगी. For example, आपने 1000 shares 100 rupees each वाला खरीदा है. Suppose you have purchased 1000 shares of rupees 100 each. Equity share and its face value. तो आपकी लायबिलिटी कितने की होगी ये कंपनी के अंदर? 1 लाख रुपीस ओनली. क्लियर? तो इस कंपनी को हम क्या बोलेंगे? ज्यादातर कंपनी इस प्रकार की होती है. मोस्ट ऑफ द कंपनीज आर फाउंड ऑफ दिस काइंड. क्लियर? नाउ कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी. इस कंपनी के अंदर क्या होता है? शेयर्स नहीं होते हैं. इस टाइप के कंपनी में शेयर्स नहीं होते हैं, पर आपकी गारंटी दी हुई रहती है. जो पर्सन होते हैं मेंबर होते हैं वो गारंटी देते हैं कि अगर कंपनी ने लॉस किया तो इतने रुपए हम पे करेंगे. इफ कंपनीज लायबिलिटी एक्सीड्स द इट्स असेट्स देन विल बी पेड बाय मेंबर. एक अमाउंट वो अनाउंस करते हैं और उस वजह से कंपनी को शेयर कैपिटल मिलता है. मोस्टली ये नॉन प्रॉफिट मेकिंग इंस्टीट्यूशंस होते हैं या एसोसिएशन होते हैं जो इस तरह से काम करते हैं. सच कंपनीज एट द टाइम ऑफ लिक्विडेशन. हाँ, वो कब पे करना है? लिक्विडेशन टाइम में वो लायबिलिटी अराइज होती है, याद रखना है. एट द टाइम ऑफ लिक्विडेशन द लायबिलिटी ऑफ शेयर होल्डर इज लिमिटेड टू द स्पेसिफिक अमाउंट एज गारंटीड. मैंने गारंटी दी थी कि आ कंपनी में जो कदाच लॉस थे ने तो 1 करोड़ रुपीज हूँ पे करीस. तो मारी लायबिलिटी अराइज क्या रहता है? एट द टाइम ऑफ लिक्विडेशन ऑफ कंपनी. क्लियर? जनरली ये जो होते हैं एसोसिएशंस होते हैं, और ये प्रॉफिट मेकिंग होते हैं या नॉन प्रॉफिट मेकिंग होते हैं? दीज आर प्रॉफिट मेकिंग और नॉन प्रॉफिट मेकिंग. नॉन प्रॉफिट वाले ज्यादातर. फॉर एग्जाम्पल बीसीसीआई नाम सुना हुआ है? बीसीसीआई आईसीएआई दीज आर ओके नॉन प्रॉफिट. यूजुअली सच कंपनीज आर नॉट फॉर अ पर्पज ऑफ अर्निंग प्रॉफिट बट इट इज फॉर्म्ड फॉर पर्पज ऑफ परफॉर्मिंग द डिफरेंट एक्टिविटीज. ये प्रॉफिट पर्पज नहीं, अलग अलग आर्ट स्पोर्ट्स साइंस कल्चरल एजुकेशनल सोशल अलग अलग एक्टिविटीज के लिए फॉर्म होते हैं. फॉर एग्जाम्पल बोर्ड ऑफ कंट्रोल ऑफ क्रिकेट इन इंडिया बीसीसीआई. नाउ थर्ड टाइप इज कंपनी लिमिटेड अनलिमिटेड लायबिलिटी.
अब इस तरह का तो सही में क्या कि ब्रिटेन के अंदर इस तरह का रूल है, हमारे कंट्री के अंदर इस तरह की कंपनी का अभी तक परमिशन नहीं है। चेक कर लें, दिस टाइप ऑफ कंपनी जनरली कंपनी उसके लिमिटेड वर्ड से पहचानी जाती है। मतलब अगर कंपनी कितना भी लॉस करे पर उसके मेंबर को तो लॉस कितना होता है, मैंने थोड़ी देर पहले कहा था कि आपने जितने का शेयर खरीदा है उससे ज्यादा की आपकी लायबिलिटी नहीं है, शेयर्स जितना, राइट। पर अगर अगर ये शेयर जितना नहीं है उसके बियॉन्ड है, भाई तमें भले 1 लाख नो शेयर खरीदे हो जे पर कंपनी लॉस करे तुम्हारे 5 लाख आपवा पड़े, तो एवा केस में आ कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स गारंटी कंसीडर नहीं था, एवा केस में शू थी गयु अहियाँ लायबिलिटी के भी थी गई अनलिमिटेड। हवे अनलिमिटेड नो मतलब शू, पार्टनरशिप फॉर्म में पण आपणे सीखी गया छीए। अनलिमिटेड का मतलब क्या हुआ कि इफ यू आर अनेबल टू पे फ्रॉम योर शेयर कैपिटल ना, इवन बाय सेलिंग योर पर्सनल असेट भी सेल करके, हाँ अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी पर बेची ने अपने अमाउंट पे करू पड़ से, राइट। देन दिस काइंड ऑफ कंपनी इज कंसिडर्ड एज कंपनी की प्रॉपर्टी इनसफिशियंट हो डेप्ट पेमेंट करने के लिए, तो प्राइवेट प्रॉपर्टी ऑफ मेंबर्स विल बी यूज्ड मीट क्लेम्स ऑफ द क्रेडिटर्स, उसको हम बोलेंगे अनलिमिटेड। अभी तक हमारे देश में इस तरह की कंपनी नहीं है। एज द रिस्क इन्वॉल्व इन सच कंपनीज इज टू हाई, सच कंपनीज आर नॉट फाउंड इन इंडिया इवन दो परमिटेड बाय कंपनीज एक्ट 2013 कंपनी एक परमिट करता है, पर इस तरह की कंपनी अभी तक इंडिया में की गई नहीं है। क्लियर एवरीवन? कोई डाउट यहां तक तो चार्ट देख लें फटाफट, चार्ट देख लें भाई। बेस्ड ऑन एस्टेब्लिशमेंट कंपनी दो प्रकार की होती है, मालूम है ना? कंपनी बेस्ड ऑन एस्टेब्लिशमेंट दो प्रकार की होती है, एक होती है कॉरपोरेशन और दूसरा रजिस्टर्ड कंपनी। अब रजिस्ट्रेशन पॉइंट ऑफ व्यू बेस्ड ऑन लायबिलिटी वापिस तीन कंपनी हो सकती है, लिमिटेड बाय शेयर्स, लिमिटेड बाय गारंटी एंड अनलिमिटेड लायबिलिटी। वापिस वो कंपनी पब्लिक हो सकती है, प्राइवेट हो सकती है और 1 पर्सन। बोलो कोई डाउट है आई सुधी कोई डाउट? पब्लिक कंपनी, प्राइवेट कंपनी एंड 1 पर्सन कंपनी OPC। अब कंपनी चलाने के लिए हमें क्या चाहिए भाई? कैपिटल। कंपनी का कैपिटल 1 पर्सन इन्वेस्ट करता है या ग्रुप ऑफ पर्सन इन्वेस्ट करते हैं कंपनी के अंदर कैपिटल में? कैपिटल इज बीइंग इन्वेस्टेड बाय 1 पर्सन, ग्रुप ऑफ पर्सन, राइट। कैपिटल ऑफ कंपनी इज कॉल्ड डैश, द कैपिटल ऑफ कंपनी इज कॉल्ड, कैपिटल ऑफ कंपनी इज कॉल्ड शेयर कैपिटल। ओके, व्हाट इज शेयर कैपिटल व्हिच कैन बी डिवाइडेड इनटू ट्रांसफरेबल स्मॉल डिनोमिनेशन एंड ईच सच यूनिट ऑफ डिनोमिनेशन इज नोन एज शेयर। तो ये बात समझना है कि कंपनी का जो टोटल कैपिटल है, द टोटल कैपिटल ऑफ कंपनी, इसको मैं शॉर्ट में मेरी भाषा में लिखूं तो टोटल कैपिटल ऑफ कंपनी इज डिवाइडेड इनटू स्मॉल डिनोमिनेशन ऑफ एन इक्वल अमाउंट and such each denomination is known as share। कंपनी का टोटल कैपिटल छोटे छोटे डिनोमिनेशन में, इक्वल अमाउंट के डिनोमिनेशन में डिवाइडेड होता है। फॉर एग्जाम्पल टोटल कैपिटल रुपीज वन करोड़ इज डिवाइडेड इंटू 1 लाख शेयर्स ऑफ ₹100 ईच। तो यहां पे क्या हुआ भाई, 1 लाख शेयर ₹100 का एक, इस तरह से कंपनी का टोटल कैपिटल कितना हुआ 1 करोड़। क्लियर हो गया मीनिंग? शेयर का मीनिंग क्लियर हो गया। ओके, नाउ कैपिटल ऑब्टेंड बाय इशूइंग सच शेयर्स इज नोन एज शेयर कैपिटल। क्लियर? जब इस तरह से शेयर इश्यू करके कंपनी कैपिटल अवेल करती है तो उसको हम क्या बोलते हैं? शेयर कैपिटल।
और ये पार्ट शेयर मतलब क्या, पार्ट डिनोमिनेशन के भाई कंपनी के कैपिटल में आपका शेयर है, शेयर है मतलब आपका भाग है। Those who purchases the share, जिसने शेयर खरीदा उसको क्या बोलोगे भाई, person who purchases the share, person who purchased the share, उसको क्या बोलेंगे, right, क्या बोलेंगे उसको, shareholder, क्या बोलेंगे उसको, shareholder, clear? जो ये बुकमा जो ये to raise capital company issue, अच्छा लोगों को कैसे पता चलता होगा कि इस कंपनी ने शेयर इश्यू किए, how people come to know that company has raised the share, लोगों ने कई रीते खबर पड़तू हसे शेयर इश्यू था आज है, एना माटे कंपनी शू करे छे, प्रोस्पेक्टस इश्यू करे छे, शू इश्यू करे छे, इज अ काइंड ऑफ एडवर्टाइजमेंट, प्रोस्पेक्टस इन विद द डिटेल्स ऑफ ऑल इंटेंडिंग, डिटेल्स ऑफ ऑल इंटेंडिंग शेयर इश्यू इज मेंशन्ड एंड पीपल आर इनवाइटेड टू परचेज द शेयर एंड बिकम ऑनर ऑफ द कंपनी, राइट। ये सब 11 स्टैंडर्ड या एसपी रिलेटेड हम बातें कर रहे हैं। टू रेज कैपिटल कंपनी इश्यूज प्रोस्पेक्टस एज रिक्वायर्ड बाय लॉ एंड इनवाइट्स पब्लिक टू परचेज इट्स शेयर्स, दोज हू परचेज शेयर ऑफ कंपनी दे आर कॉल्ड आइदर मेंबर्स और शेयर होल्डर ऑफ द कंपनी, पर सारे मेंबर शेयर होल्डर नहीं कहलाते हैं और सारे शेयर होल्डर मेंबर नहीं कहलाते, ऐसा हमने कहां सुना या सीखा था, हाँ ऐसा कहां सुना है, यहां पे नहीं बात करेंगे, वो डिटेल में नहीं जाएंगे। एज लॉन्ग एज शेयर्स आर हेल्ड बाय दिस पर्सन ही इज कॉल्ड शेयर होल्डर और कॉर्नर, जब तक उसके पास ये शेयर है तब तक वो कंपनी का कॉर्नर या शेयर होल्डर कहलाएगा या मेंबर कहलाएगा। फॉर शेयर होल्डर who has purchased or in possession of the share indicate the proportion or ratio of his ownership in the company, जब तक उसके पास शेयर वो possess कर रहा है ना तब तक वो proportionate owner company का कहलाएगा। Each share is allotted a distinctive number, देखो जरूरी नहीं कि बच्चा ने हजार हजार शेयर आपसे, यूं बनी सके कोई हजार शेयर लेने का, कोई 500 शेयर लेने का, कोई 300 शेयर ले, कोई 1,00,000 शेयर खरीदे, बनी सके हो। For shareholder, for company, what is share capital? For company, what is share capital? Asset, liability, income or expense? For company, what is share capital? Asset, liability, income or expense? Others. For liability side पर पहला heading में लगता था, बराबर ना? फाइनेंशियल स्टेटमेंट सीखी गया ना कंपनी ने, पहला हेडिंग में आपने लगता था, सो इट इज लायबिलिटी। एंड फॉर शेयर होल्डर व्हाट इज शेयर, एनी बैलेंस शीट में शेयर होल्डर, सपोज मारी पासे रिलायंस ना शेयर छे, मारी पासे रिलायंस ना शेयर छे, मारे मारा बैलेंस शीट में क्या हेडिंग में लखवानो, इन्वेस्टमेंट असेट छे, राइट, इन्वेस्टमेंट में लखवानो। अजू डिटेल में आंसर आयो एनी हूं राह जोतो तो असेट केवाय, पण असेट भी कयो, असेट क्या है, मूवेबल असेट, लिक्विड असेट कहवाय, क्यों असेट कहवाय, लिक्विड असेट, शेयर्स के डिबेंचर्स में तमे इन्वेस्टमेंट करो जो ने, तमारा माटे क्यों इन्वेस्टमेंट कहवाशे, तमारा माटे इन्वेस्टमेंट में भी क्यों इन्वेस्टमेंट छे, लिक्विड, लिक्विड मीन्स याद छे ने, फर्स्ट चैप्टर 11 स्टैंडर्ड में शीखवाड़ी हशे, लिक्विड मीन्स याद छे ने, हाँ जल्दी कैश में, इजीली कन्वर्टेबल इनटू द कैश, जल्दी कैश में कन्वर्ट किया जा सकता है, मार्केटेबल सिक्योरिटीज बोलते हैं उसको हम, क्या बोलते हैं उसको, दूसरा इन्वेस्टमेंट में भी क्या बोलेंगे उसको, मार्केटेबल सिक्योरिटीज, क्लियर। देखें आगे, देखें कथा जारी रखें, कथा जारी रखें, नाउ अकॉर्डिंग टू कंपनीज एक्ट, प्रेजेंट कंपनी एक्ट, शेयर्स आर फर्दर हाउ मेनी टाइप्स, शेयर्स वापस कितने प्रकार के होते हैं, शेयर्स कितने प्रकार के होते हैं वापस, टू, वन इज प्रेफरेंस एंड सेकंड इज इक्विटी। प्रेफरेंस शेयर समझ लेना है, फिर जो शेयर प्रेफरेंस नहीं है वो शेयर जो है, जो शेयर प्रेफरेंस नहीं है वो शेयर कौन सा है, वो शेयर कौन सा है, इक्विटी, बराबर। तो समझना है हमें प्रेफरेंस शेयर, प्रेफरेंस मतलब क्या भाई, प्रीफर करना मतलब क्या, प्रीफर करू एटले सु, पसंद किया, प्रीफर करू एटले सु, पसंद करना, पसंद किया गया है आपको, क्यों पसंद किया गया है भाई, इंपॉर्टेंस देना, हाँ प्रायोरिटी देना, प्रायोरिटी देना, इंपॉर्टेंस देना, प्रेफरेंस देना, राइट।
यू आर गेटिंग प्रायोरिटी राइट. अगर कंपनी ने प्रॉफिट किया, तो पहले डिविडेंड तुझको मिलेगा, फिक्स रेट से डिविडेंड मिलेगा, बाद में दूसरे शेयर होल्डर को. दूसरा कौन है शेयर होल्डर प्रेफरेंस के अलावा, दूसरा कौन है? इक्विटी. क्लियर? पहले डिविडेंड किसको मिलेगा? विल गेट फर्स्ट डिविडेंड प्रेफरेंस शेयर होल्डर. फिक्स हसे के वेरिएबल हसे, फिक्स्ड हसे के वेरिएबल हसे डिविडेंड रेट प्रेफरेंस पर डिविडेंड फिक्स्ड मर्से, राइट? फिक्स्ड परसेंटेज. तो एक तो पहले मिलेगा, फिक्स्ड मिलेगा, और कंपनी अगर लिक्विडेट हुई तो लायबिलिटीज पे करने के बाद, थर्ड पार्टी लायबिलिटीज पे करने के बाद, पर इक्विटी शेयर होल्डर्स को पे करने से पहले अमाउंट इसको रिटर्न की जाएगी. इफ दिस प्रायोरिटीज, दिस प्रेफरेंसेस, दिस इंपॉर्टेंस आर गिवन एंड यू आर होल्डिंग दैट काइंड ऑफ शेयर, दैट शेयर इज विच शेयर? जो तुम्हारी पास आवा शेयर है तो तुम्हारी पास क्या शेयर है? क्लियर? आ शेयर क्या है? प्रेफरेंस शेयर. थे कोई डाउट? प्रेफरेंस शेयर जोइए, बुक में जोइए. अबे खुशी बेटा, कोई डाउट? बुक में जोइए, बुक में जोइए. छे बुक छे अपनी पास स्क्रीन पर देखा से, हाथ में नहीं हो तो भी चाल से जोइए ना. ओके, लेट्स गो ऑन. प्रेफरेंस शेयर, जस्ट अ मिनट. Okay, let's go on. Preference share is one which gets preferential right. Pasandgi di jati hai, preferential rights to its holder for receiving dividend at specified rate before any dividend paid to equity shareholder. When company goes into liquidation, preference shareholder the preferential right for repayment of capital before equity shareholder. तो मेन यहां ये दो राइट उसको दे भाई. फिक्स रेट से तुझे इक्विटी से पहले डिविडेंड मिलेगा, और कंपनी बंद होगी तो इक्विटी शेयर होल्डर से पहले तुझे पैसे रिटर्न किए जाएंगे. क्लियर? मीनिंग में कोई डाउट किसी को? मीनिंग में कोई डाउट? मीनिंग में कोई डाउट? ओके, चलो अब उसके टाइप्स देखे. पहले है क्यूमुलेटिव, नॉन क्यूमुलेटिव. पहला बेकया जो क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस है एंड नॉन क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस है, एम आपने बात करी. भाई क्यूमुलेटिव एटले शू, नॉन क्यूमुलेटिव एटले शू? क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर कैपिटल एंड नॉन क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, नॉन क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर कैपिटल. 2018-19 पिछला साल था, और 2019-20 इस साल कंपनी ने लॉस किया था, इस वजह से डिविडेंड वो 20,000 नहीं दे पाई. अब ये साल कंपनी का बहुत बढ़िया प्रॉफिट है, तो 20,000 डिविडेंड इस साल का भी. तो अगर वो क्यूमुलेटिव है तो इस साल आपको पिछले साल के डिविडेंड के साथ मिलेगा. कितना डिविडेंड मिलेगा आपको? 40,000. पर अगर वो नॉन क्यूमुलेटिव है तो रात गई बात गई, इस साल आपको सिर्फ इस साल का ही डिविडेंड मिलेगा. ख्याल आया ये चीज? गॉट दिस? ये डिविडेंड लॉस की वजह से कंपनी नहीं दे पाई थी, लॉस की वजह से कंपनी नहीं दे पाई थी, और इस साल अच्छा खासा प्रॉफिट है. मतलब पिछले साल का भी दे सकते हैं, इस साल का भी. पर वो सिर्फ इस साल का ही दे, अगर पिछले साल का कहे भूल जाओ तो वो कौन सा शेयर होगा? वो कौन सा शेयर होगा? क्यूमुलेटिव नॉन क्यूमुलेटिव? पिछले साल का ना. इक्विटी नहीं बात ज नहीं, प्रेफरेंस नहीं बात है सृष्टि बेटा. बरा भाई जे वर्षे प्रॉफिट थे ये वर्षे डिविडेंड मल से. डिविडेंड यहां पर कब मिलता है? डिविडेंड विल बी गिवेन, विल बी गिवेन Only a profit. Okay. और यहां पे arrears of dividend, arrears मतलब outstanding, arrears of dividend also will be given whenever it makes profit. Whenever it makes profit. अगर पिछले साल का dividend बाकी है, इस साल profit हुआ, तो वो भी dividend आपको दिया जाएगा. तो ये शेयर कौन से हो गए? Clear everyone? Is it clear? Is it clear? जो ये बुक में जो ये जल्दी जरा
In case of cumulative preference share, if in a year, if in any year dividend on preference share is not paid due to insufficient profit, such arrears of dividend shall be paid together current year dividend in year when there is sufficient profit. Clear? जब भी sufficient profit होगा ना भाई arrears of dividend भी pay किया जाएगा, एक साथ में pay किया जाएगा, तो उसको हम क्या बोलते हैं? Cumulative. Against this, if in non-cumulative, what will happen? No arrear will be paid. खाली जे वर्ष नो dividend छे, profit छे वर्षे dividend तमने मल से. Clear? Second देखें, redeemable and irredeemable. Second क्या है? Redeemable and irredeemable. हमने शेयर इश्यू किए, सपोज हम शेयर्स इश्यू कर रहे हैं, इवन डिवेंचर्स भी इस टाइप के हो सकते हैं, तो प्रेफरेंस शेयर मैंने इश्यू किया, कितने का इश्यू किया मालूम है? 20,000 प्रेफरेंस शेयर 100 ईच वाले, कितने होंगे? 20,000 इंटू 100, 20 लाख. और इसके पैसे रिटर्न किया जाएगा. अभी मैंने कह दिया भाई रिटर्न After 10 years. दूसरा अगेन मैंने इश्यू किया, यहां कितना इश्यू किया? तो 10,000 शेयर 100 वाले, मतलब 10 लाख. और रिटर्न के बारे में अभी कुछ नहीं लिखा है, रिटर्न के बारे में कुछ नहीं लिखा है. रीपेमेंट करना मतलब रिडीम करना. तो ये वाले जो प्रेफरेंस शेयर है रिटर्न आफ्टर 10 ईयर्स, ये क्या कहलाएंगे मालूम है? ये कौन से कहलाएंगे? क्लियर? आंसू कहवा से रिडीमेबल. અને આ જે છે આ શું કહેવાશે? જેના ઉપર કોઈ મેન્શનિંગ નથી એ શું કહેવાશે? ઇરેડિમેબલ. પણ કંપનીઝ એક્ટ 2013 પ્રમાણે તમે ઇરેડિમેબલ પ્રેફરન્સ શેર ઇસ્યુ કરી શકતા નથી. સમજી ગયા? કંપનીઝ એક્ટ 2013 પ્રમાણે આપણે ઇરેડિમેબલ, ઇવન આના પહેલા જો ઇરેડિમેબલ ઇસ્યુ કરેલા હોય તો 30 યર્સ ની અંદર એને મારે રિડીમ કરી દેવા પડે. રિડીમ કરના મતલબ રીપેમેન્ટ કરના. આજ આપને શેર ખરીદે ના તો 15 સાલ કા અગર હૈ શેર, તો 15 સાલ કે બાદ કંપની આપસે શેર લેકે પૈસે રિટર્ન કર દેગી, ઉસકો ક્યા બોલેંગે? રિડીમ કરના. ઇઝ ઇટ ક્લિયર એવરીવન? ઇઝ ઇટ ક્લિયર? જોઈએ બુકમાં, જોઈએ બુકમાં, જોઈએ શું આપેલું છે. Redeemable, irredeemable. If the amount of preference share is to be repaid, repaid करना यानी कि redeem करना, return करना by the company at the end of a stipulated period after giving a proper notice to shareholder, the preference share, such preference share are called redeemable. A preference share which are redeemed only at the time of liquidation, by company बंद થશે ત્યારે જ redeem કરવામાં આવશે, એના પહેલા નહીં, તો એ preference share શું કહેવાશે? કોઈ ટાઈમ લિમિટ આપ્યું જ નથી એનું, બંધ થઈ તો તમને મળશે બી ઇક્વિટી શેર હોલ્ડર થી પહેલા, તો એને ઇરેડિમેબલ કહેવાશે. બટ આફ્ટર ઇમ્પ્લિમેન્ટેશન ઓફ કંપની એક્ટ 2013 કંપની લિમિટેડ બાય શેર્સ ડઝ નોટ ઇસ્યુ ઇરેડિમેબલ પ્રેફરન્સ શેર, મતલબ અપને સિલેબસ કે હિસાબ સે, અપને સિલેબસ કે હિસાબ સે રિડીમેબલ પ્રેફરન્સ શેર હી હો સકતે હૈ, ઇરેડિમેબલ પ્રેફરન્સ શેર હો સકતે હૈ યા નહીં? કેન ઇટ બી પોસિબલ ઓર નોટ ઇરેડિમેબલ પ્રેફરન્સ શેર? Can it be possible or not? No. According to present condition, present active act, these shares are not possible. Irredeemable preference shares are not possible. अब वापिस समझो कंपनी के पास है प्रॉफिट है. कंपनी दो कंपनी है, कंपनी ए कंपनी बी. कंपनी ए का प्रॉफिट है 1 करोड़, कंपनी बी का प्रॉफिट है 1 करोड़. ओके, इसमें से पहले कंपनी देती है प्रेफरेंस डिविडेंड. पहले किसको देते? प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में से, आफ्टर टैक्स में से पहले क्या पे किया जाता है? प्रेफरेंस डिविडेंड. सपोज प्रेफरेंस डिविडेंड 20 लाख पे कर दिया, इसने भी 20 लाख पे कर दिया सपोज, तो अब प्रॉफिट कितना बच गया? अब प्रॉफिट कितना बच गया? 80 लाख. इसमें से अब किसको डिविडेंड मिलेगा? अब किसको डिविडेंड मिलेगा? इक्विटी को. इक्विटी के ऊपर सपोज कंपनी ने पे किया 30 लाख डिविडेंड और इसने भी 30 लाख पे किया, और इनके पास प्रॉफिट कितना बच गया? दोनों के पास ये जो प्रॉफिट है ना, इस प्रॉफिट को बोलते हैं हम सरप्लस प्रॉफिट. क्या बोलते हैं इसको? इवन आफ्टर पेइंग.
सरप्लस या तो सुपर भी कह सकते हैं कि भाई प्रेफरेंस शेयर को डिविडेंड दिया, इक्विटी को प्रॉफिट में डिविड, इक्विटी को डिविडेंड दिया और फिर भी ना ना चोखो नफो वस्तु अलग छे बेटा, चोखो नफो वस्तु आखी अलग छे, सरप्लस प्रॉफिट बोलेंगे। अब इस साल बहुत बढ़िया प्रॉफिट हुआ है, ये हम गूगल की या इंफोसिस की ऐसी कंपनीज की बात कर रहे हैं कि जिनका प्रॉफिट 400-500 टाइम बढ़ गया मालूम है। एक्चुअली कोविड पीरियड की वजह से कंपनीज प्रॉफिट में चल रही है या लॉसेस में अभी, या अभी हालत खराब है कंपनी की, प्रॉफिट में या हालत खराब है ज्यादातर कंपनीज की, बराबर ज्यादातर कंपनीज की। पर जो कंपनी आईटी सेक्टर में है ना, उनका प्रॉफिट 300-400 टाइम बढ़ गया है। गूगल है, व्हाट्सएप है, फेसबुक है, इंफोसिस है, एजुकेशन ट्री मीडिया है, ये कंपनीज का प्रॉफिट 300-400% बढ़ गया है कोविड के टाइम में। सोचो जियो का प्रॉफिट 300 टाइम्स हुआ पिछले साल के कंपैरिजन में, क्योंकि उनका नेटवर्क बहुत ज्यादा यूज हुआ, राइट। तो ये जो हम बात कर रहे हैं फिलहाल हम बात कर रहे हैं कि भाई ये सुपर प्रॉफिट। अब इसमें से ये एक्स्ट्रा सरप्लस प्रॉफिट हुआ, इसमें से भी एक्स्ट्रा डिविडेंड अगर प्रेफरेंस शेयर होल्डर को दिया जाए, किसको? प्रेफरेंस शेयर होल्डर को एक्स्ट्रा डिविडेंड, कि भाई 10 लाख हमारा थी प्रेफरेंस शेयर होल्डर ने, आ लो कोई एक्स्ट्रा ना आती हो भाई, पार्ट ऑफ द सरप्लस प्रॉफिट व्हेन डिस्ट्रीब्यूटेड, पार्ट ऑफ द सरप्लस प्रॉफिट व्हेन डिस्ट्रीब्यूटेड एज अ डिविडेंड, फिक्स्ड डिविडेंड देने के बाद एक्स्ट्रा प्रॉफिट में से, सरप्लस प्रॉफिट में से भी अगर उसको डिविडेंड दिया जा रहा है तो उसको बोलते हैं पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर। क्या बोलते हैं उसको? जूम के भी यूजर्स बढ़ गए, राइट। क्या बोलेंगे इसको? पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर। इज इट क्लियर? और कोई एक्स्ट्रा डिविडेंड नहीं, तुझे फिक्स डिविडेंड ही मिलेगा, फिक्स डिविडेंड ही मिलेगा, 20 लाख फिक्स थे उतने ही मिलेंगे, कोई एक्स्ट्रा डिविडेंड नहीं मिलेगा, तो उसको क्या बोलेंगे? नॉन पार्टिसिपेटिंग। ओके, पार्टिसिपेटिंग नॉन पार्टिसिपेटिंग बुक में जोइए भाई, पार्टिसिपेटिंग और नॉन पार्टिसिपेटिंग। प्रेफरेंस शेयर होल्डर हु होल्ड पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर गेट फिक्स्ड रेट ऑफ डिविडेंड एज डिसाइडेड बाय कंपनी, इन एडिशन टू दिस दे आल्सो गेट राइट पार्टिसिपेटिंग सरप्लस प्रॉफिट रिमेनिंग आफ्टर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ स्पेसिफाइड डिविडेंड टू इक्विटी शेयर होल्डर सब्जेक्ट टू टर्म्स ऑफ पार्टिसिपेशन। ये जो सेंटेंस लिखा हुआ है ना सर ने ये प्रैक्टिकल दिखाया, समझ गए क्यों वो प्रैक्टिकल दिखाया सर ने, क्लियर था यो मीनिंग कि भाई पहला तने फिक्स रेट थी तो डिविडेंड मलसे, पछी इक्विटी ने पे कराया, पछी जो प्रॉफिट बढ़ियो तो एना ऊपर पन तने डिविडेंड मलसे, तो ए कयो प्रेफरेंस शेयर कहवासे पार्टिसिपेटिंग, अने तने फिक्स रेट ज मलसे, एना सिवाय बीजू कई ज नहीं मळे, भले ने सुपर प्रॉफिट होय सरप्लस प्रॉफिट होय, तने फिक्स रेट डिविडेंड ज मळसे, एक्स्ट्रा कशू ज नहीं मळे, तो तारो शेयर कयो हशे? नॉन पार्टिसिपेटिंग। क्लियर? देखें आगे। तो ये पार्टिसिपेटिंग की बात हुई, प्रेफरेंस शेयर होल्डर नॉन पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर गेट only fixed rate of dividend and do not carry right to participate in surplus profit, by surplus profit mein inhe koi part mile nahi, clear। chalo next type dekhte hain, next type ki ab baat kare, aage jaake hum baat kare thodi ke do company hai, company A aur company B, dono ne 1-1 lakh preference share issue kiya hai, 1-1 lakh preference share issue kiya hai, kitne 5 years ke liye, फॉर हाउ मेनी ईयर्स? 5 years। 5 years के बाद ये शेयर्स के पैसे कैश में रिटर्न किया जाएगा, रिटर्न करना मतलब रिडीम करना, क्या करना? रिडीम किया जाएगा, और 5 years के बाद ये जो प्रेफरेंस शेयर है ना, ये बन जाएंगे इक्विटी शेयर, ये क्या बन जाएंगे? इक्विटी शेयर, मतलब उसको कन्वर्ट किया जाएगा। तो आज जे ए कंपनी ना प्रेफरेंस शेयर और बी कंपनी ना प्रेफरेंस शेयर, समझो ए कंपनी ना प्रेफरेंस शेयर कहवासे नॉन कन्वर्टेबल, सु कहवासे नॉन कन्वर्टेबल, आने सु कहीसु कन्वर्टेबल,
क्लियर? कन्वर्टेबल नॉन कन्वर्टेबल मीनिंग ख्याल आएगी, कन्वर्टेबल नॉन कन्वर्टेबल मीनिंग ख्याल आएगी, बराबर। तो जब जब आप शेयर्स इश्यू कर रहे हो और कंडीशन ऑफ इश्यू मेंशन किया हुआ है कि भाई आफ्टर सम टाइम इट्स मनी विल बी रीपेड इन कैश ओनली, देन इट इज नॉन कन्वर्टेबल, एंड इफ आफ्टर इश्यूएंस ऑफ द सम टाइम 5, 6, 7 years that shares preference share will be taken back by the company and it will get converted into equity share, then such preference shares issued are called, उस preference share को क्या बोलेंगे हम, वो potential equity बन जाता है कि भविष्य में वो equity होने वाला है, उसको क्या बोलेंगे, convertible। Clear? Meaning is clear everyone? तो जो ये बुक माई प्रेफरेंस शेयर्स विच कैन बी कन्वर्टेड आइदर अने पार्टली पण होई सके पाछू के भाई 10 लाख ना प्रेफरेंस शेयर हता ने तो एमांथी 5 लाख इक्विटी में कन्वर्ट थया, 5 लाख ना पैसा कैश आपवामां आवशे, 5 लाख इक्विटी में कन्वर्ट हुए और 5 लाख के पैसे कैश दिए जाएंगे 10 लाख में से, तो वो जो हुआ उसको क्या बोलेंगे, पार्टली कन्वर्टेबल प्रेफरेंस शेयर। Now equity share, which is also called ordinary share. Clear? They are real share holder. जो preference समझवो जरूरी है, तुम्हें पहला बे right है ता fixed rate थी तने dividend preference पर equity पहला मर से, अने second condition हती है नहीं अंदर के भाई company liquidate थाई तो तमने पैसा equity करता पहला return करवा माव से, अबे जो ये share ना थी तो ये share करू असे, अगर ये right नहीं available है तो share कौन सा, the shares which are not preference share are known as equity share, equity shareholders having